जैसा कि भी चल रहा है बेशुमार ठंड का मौसम, और इस ठंड के मौसम में लगभग सभी घरों में हीटर का यूज होता है और आपके भी घरों में हो रहा होगा। पर क्या आपने कभी सोचा है कि हीटर काम कैसे करता है? तो चलिए जानते हैं। बेसिकली जब आप एक हीटर को ऑन करते हो तो बिजली के इलेक्ट्रॉन्स हीटर के वायर में घुसता है, लेकिन हीटर में लगे हीटिंग एलिमेंट्स इन एलिमेंट्स का रास्ता रोकते हैं और इस प्रोसेस को कहते हैं इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस। और जब इलेक्ट्रॉन्स का रास्ता जाम होने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स आपस में ज़बरदस्त तरीके से टकराने लगते हैं, जिससे कि फ्रिक्शन जनरेट होता है और ये फ्रिक्शन हीट को पैदा करती है, जिससे कि आप अपने कोमल शरीर को गर्म कर पाते हो। तो